गाइस, आप लोग कैसे हैं? हम आ गए फिर से एक नया वीडियो लेके चार धाम का। चार धाम एक वो होता है जो कि चारों दिशा में चार धाम है, वो चार धाम नहीं है। ये आपका सिक्किम में एक चार धाम है जो कि आपको पूरा वही फीलिंग देगा कि चार धाम की तरह ही है। आप इसका बैकग्राउंड में देख सकते हैं। आपका ये ये रहा आपका बद्रीनाथ। तो चलिए हम पहले बद्रीनाथ से स्टार्ट करते हैं। आ जाओ। ये बद्रीनाथ आप लोगों को मैंने दिखा दिया। छोटे छोटे टेम्पल ये बता, ये सिक्किम में एक ही जगह चारों धाम को बनाया गया है जो कि एक साथ ही चारों धाम का इंसान दर्शन कर पाए।